जय श्री राम दोस्तों, आज हम आए हैं हनुमान ताल में स्थित बटोक भैरव मंदिर। प्रत्येक वर्ष की तरह इस वर्ष भी भैरव अष्टमी के दिन बटोक भैरव मंदिर बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया गया है। इन्हें मंदिर परिसर द्वारा महाआरती इन्हें विशाल भंडारे का आयोजन किया गया है। तो चलिए तो आप सबको